बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। स्प्रिंकलर इरिगेशन एक्सपर्ट यूट्यूब चैनल में खुशामदीद। दोस्तों, आज हम आपको एक अमेरिकन प्रोडक्ट है केरेन ब्रांड के नाम से उनके एक पॉपअप के बारे में आपको ट्यूटोरियल देंगे। हमारे साथ रहिए। तो दोस्तों, ये केरेन का मॉडल है, अमेरिकन ओरिजिन है और इसका नाम है सुपर प्रो। ये इसकी मुकम्मल बॉडी है और अगर मैं इसको यहाँ से इसका स्टेम खोलूँ तो ये दो पीस में बेसिकली आता है। ये बॉटल है इसका और ये इसकी मेन स्टेम है। इसके ज़्यादा आप ये स्प्रिंग उतार सकते हैं, लेकिन ऑब्वियसली फिर ख़राब होने का ख़दशा है। ये गेयर ड्रिवन स्प्रिंकलर्स हैं। यहाँ से पानी एंटर होता है, इसके अंदर एक गेयर की अरेंजमेंट्स हैं, वो पानी की टरबाइन की वजह से सारे गेयर घूमते हैं और उसके बाद ये स्प्रिंकलर जो है ये मोशन करता है अपने ख़ास स्पेसिफिक अंदाज के साथ। और ये जब पॉपअप होता है, ये 5 इंच का इसका पॉपअप है, जैसे कि ये इसका पॉपअप है। और जो मार्केट में इसके कंपेटिटर्स हैं केरेन के, उनके स्प्रिंकलर्स का जो पॉपअप है, जैसे कि हंटर का i20 है, वो इसका इक्विवेलेंट है और उसका जो पॉपअप है वो 4 इंच का है, लेकिन इसका पॉपअप 5 इंच का है। और इसका जो इनलेट है वो 1.25 इंच का है। 3/4 इंच का इसका इनलेट है, फीमेल थ्रेड है। और ये जो आप इसकी बॉटल की जो थ्रेड देख रहे हैं ये भी ज़्यादा है, जिसकी वजह से इसका जो सीलिंग है वो बहुत ज़्यादा अच्छी रहती है और निकलने के चांसेस या लीक के चांसेस कम हो जाते हैं। इसके बाद ये आपको इसको हम चेक वाल्व कहते हैं। उमूमन ये होता है कि जब लैंडस्केपिंग हो रही होती है तो कुछ कंटूर्स वगैरह आ जाते हैं, तो जो स्प्रिंकलर लोअर कंटूर्स पे लगे होते हैं उसको लो ड्रेनेज की वजह से, यानी जो हाई कंटूर पे स्प्रिंकलर्स हैं उनका पानी सिस्टम ऑफ होने के बाद, शट डाउन होने के बाद वो सारा पानी आएगा और इस टैंक के थ्रू यहाँ से एंटर होके तो नोज़ल से निकलता रहेगा और वहाँ लोकल एक छोटी सी फ्लडिंग हो जाती है, जो कि बुरी भी लगती है और अवॉइड करना चाहिए। तो इन दैट केस ये इसका सील है जिसको हम चेक वाल्व कहते हैं, ये यहाँ पर इंस्टॉल हो जाएगा। ये यहाँ पे सिंपल इंस्टॉल हुआ और ये इसकी लॉन्की का अरेंजमेंट है, इसके साथ ही आती है। यहाँ पर रख के आप इसको प्रेस करेंगे तो ये इसका पार्ट एंड पार्सल बन जाएगा। ये बात काइंडली नोट फरमा लें कि जो रूटीन के स्प्रिंकलर आते हैं सुपर प्रो केरेन, उसके साथ ये जो सील है, ये जो चेक वाल्व है, ये नहीं आता, बल्कि ये आपको अलग से ऑर्डर करना पड़ता है। यानी रूटीन में जो बाय डिफ़ॉल्ट स्प्रिंकलर्स हैं वो ये 2 पीस ही होते हैं, इसमें किसी किस्म का कोई चेक वाल्व इंक्लूड नहीं होता। ये आपको अलग से अपनी कंटूर्स देख के, या जब हम सर्वे करने जाते हैं एंड देन वी नो कि यार यहाँ पे कंटूर्स हैं अप एंड डाउन, तो फिर हम ये सील रिकमेंड करते हैं और ऑब्वियसली इसके थोड़े से चार्जेस एक्स्ट्रा भी होते हैं। अब इसके हम सेटिंग वगैरह की तरफ आते हैं। क्योंकि ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग स्प्रिंग है इसका, तो इसलिए मैंने खोल के इसको यहाँ से एडजस्ट करके रखा हुआ है। नोज़ल है, इसके साथ नोज़ल ट्री आती है, उसमें कंप्लीट रेंज है नोज़ल्स की। यहाँ से अगर आपने ये देख रहे हैं कि नोज़ल के ऊपर आपको ये एक स्क्रू नज़र आ रहा है, ये इसकी की है। इसके 2 मकसद हैं। एक तो ये है कि इस नोज़ल को प्रेशर की वजह से बाहर निकलने से रोकेगा। सेकेंडली, अगर आपने इसकी थ्रो कम करनी है तो इसको आप नीचे जाते जाएं, तो हत्ता कि ये यहाँ पर, जैसे कि अब आप देख रहे हैं, ये नोज़ल का मुँह से थोड़ा सा बंद किया, इसका मतलब है कि यहाँ से अब ये थ्रो कम कर देगा। और अगर आपने थ्रो फुल रखनी है तो इसको आप एंटी क्लॉकवाइज घुमाएँ आप, कि यहाँ पे ये जो होल है वो बिल्कुल क्लियर है, लेकिन नोज़ल को बहरहाल इस स्क्रू ने अभी इंगेज किया हुआ है। मैं कोशिश करता हूँ कि मैं इसको फोकस कर सकूँ। ये आप देखें, इसमें एक फ़ीचर है कि आप इस स्प्रिंकलर के पानी को ऑफ़ भी कर सकते हैं, ऑन भी कर सकते हैं, कम भी कर सकते हैं और ज़्यादा भी कर सकते हैं। यानी अगर आपने 10-15 या जितने भी स्प्रिंकलर एक साइड पे इंस्टॉल हैं वो सारे एक साथ चल रहे हैं, लेकिन आपको कहीं लोकल इस स्प्रिंकलर के आसपास कुछ काम करना है, या फ्लावर बेड्स हैं, या कोई और आपने घास चेंज करनी है, या कुछ भी है जिसकी वजह से आप चाह रहे हैं कि ये स्प्रिंकलर ना चले बाकी सारे चले, तो आप सिंपली यहाँ से इसको ये जो इसका इनलेट है जहाँ पे फ्लो लिखा हुआ है, प्लस माइनस के निशान लगे हुए हैं, यहाँ पे आप इसको डाल के ये घुमाएंगे तो ये बंद हो जाएगा। जैसे कि ये है, ये देखें, मैं जितना एंटी क्लॉकवाइज घुमाऊँगा इसका पानी कम होता जाएगा, हत्ता कि ये देखें ये बिल्कुल बंद हो गया। ठीक है, स्प्रिंग का पॉपअप ज़रूर हुआ है, आप देखें बाकी चल भी रहे हैं सारे, लेकिन
ये वाला जो स्प्रिंकलर है ये बंद हो चुका है। ठीक है जी, अब मैं इसको दोबारा से खोलता हूँ। तो उसका तरीका ये, मैं इसको क्लॉकवाइज घुमाऊँगा तो जितना घुमाऊँगा इतना ये पानी बढ़ता जाएगा और ये अब मैक्सिमम हो गया, ये पूरे कैपेसिटी पे पानी फेंकेगा। ठीक, इसकी ख़ास बात जो किसी भी कंपेटिटर के स्प्रिंकलर में ये चीज़ आपको नज़र नहीं आएगी। यानी अभी अगर मैं स्प्रिंकलर को देख के ही आपको बता सकता हूँ कि ये 90 डिग्री पे इसकी सेटिंग है, यानी ये 90 डिग्री में पानी लगाएगा। बिकॉज़ ये जो आपको नज़र आ रही है एरो और ये इसकी डिग्रीज़ हैं, जिससे आपको पता लगता है कि कितनी डिग्रीज़ में इसको एडजस्ट किया हुआ है। तो ये देखें, ये 90 डिग्री में रोटेट करेगा। अब अगर मैं चाहता हूँ कि इसको मैं ज़्यादा कर दूँ तो ये जो की है इसको इस एरो के सेंटर में रख के मैं, ये अब मैंने 180 कर दिया है। अब ये देखें, ये 180 में रोटेट कर रहा है और मुझे देखने से ही पता लग जाता है कि कितने डिग्री में रोटेट कर रहा है। सही, अब मैं इसको चाहता हूँ कि मैं इसको 360 में ले जाऊँ, तो मैं इसको मज़ीद घुमाऊँगा। अब ये 360 में एडजस्ट हो गया। मैं मज़ीद इसको 360 डिग्री में, सॉरी ये 270 में एडजस्ट हुआ। अब मैं इसको 360 में एडजस्ट करना चाह रहा हूँ, तो मैं इसको कंप्लीट यहाँ तक ले आऊँगा। अब ये जो एरो 360 को पॉइंट कर रहा है, इसका मतलब है कि मुझे सिंपली पता लगे कि 360 की इसकी सेटिंग है। और आप देखें, ये दूसरी इसकी अच्छी बात यह है कि ये जब 360 में एडजस्ट होता है तो ये मुसलसल फिर रोटेट करता है, यानी ये वापस नहीं आता बल्कि मुसलसल रोटेट करता है। और इसके अलावा एक और फीचर इसमें यह है कि ये क्लच है इसमें, यानी अगर आप ये इसका फॉर एग्ज़ाम्पल यहाँ से ड्यूरिंग द ऑपरेशंस, अगर बाकी जो कंपेटिटर के स्प्रिंकलर अगर आप उसको ऊपर से पकड़ते हैं तो उनके गेयर्स टूट जाते हैं। अब अगर आप इसको यहाँ से ये थोड़ा होल्ड भी करते हैं तो ये इसका गियर नहीं टूटेगा, बल्कि क्योंकि ये क्लच अरेंजमेंट के साथ है। लेकिन बहरहाल एहतियात इसी में है कि इसको ड्यूरिंग द ऑपरेशन ना छेड़ा जाए। और ये देखें, अभी ये हमने इसको 360 डिग्री में एडजस्ट किया हुआ है। तो फॉर एग्ज़ाम्पल मैं इसकी एडजस्टमेंट कम करता हूँ। एक और पॉइंट आपको समझाना चाहूँगा, इसमें मैंने इसकी एडजस्टमेंट कर दी है फॉर एग्ज़ाम्पल 90 डिग्री में। अब ये देखें, फॉर एग्जाम्पल ये स्प्रिंकलर है, ये यहाँ से आके यहाँ तक रोटेट हो रहा है 90 डिग्री में। लेकिन आपको 90 डिग्री चाहिए यहाँ से लेकर यहाँ तक, इस साइड पे नहीं चाहिए बल्कि यहाँ से यहाँ तक चाहिए। तो उसका बड़ा सिंपल सा है, जो किसी कंपेटिटर के पास ये ऑप्शन नहीं है कैरियन के अलावा, कि आप इसको पुल अप कर सकते हैं। वैसे ड्यूरिंग द ऑपरेशन आप इसको, जैसे कि ये है, आप इस स्टेम को पकड़ेंगे, ये देखें ये दो हिस्से हैं, ये ग्रे हिस्सा नहीं बल्कि जो ब्लैक हिस्सा है इसको पकड़ेंगे और इसको आप यहाँ से रोटेट कर देंगे। जब आप इसको ये रोटेट करेंगे तो अब क्या होगा, अब 90 डिग्री यहाँ पर आ गया है। अब आप चाहते हैं कि ये यहाँ पे भी 90 डिग्री ना हो बल्कि ये वाले 90 डिग्री अवेल करें, तो नो प्रॉब्लम, ये आप इसको पकड़ें, इसको रैचेट कर दें, तो ये देखें अब ये यहाँ के 90 डिग्री हो गए। तो ये ऑप्शन है ड्यूरिंग द ऑपरेशन भी और ऑपरेशन के बिना भी। आप इसकी एडजस्टमेंट्स करने के बाद किसी भी एंगल पे इसको, यानी आपको 90 डिग्री लेफ़्ट चाहिए, राइट चाहिए, अबव क्वाड्रेंट में चाहिए, लोअर क्वाड्रेंट में चाहिए, तो आप इसको एडजस्ट कर सकते हैं। बाकी जो ब्रांड हैं जो इसके कंपेटिटर्स हैं, उसके लिए आपको पूरा ये जो इसका बॉडी है ये खोलनी पड़ती है और उसके बाद एडजस्टमेंट करनी पड़ती है। तो इसमें वो बॉडी भी खोली जा सकती है, वो एडजस्टमेंट तो है ही है, लेकिन साथ में इसमें रैचेटिंग भी है, जो मैं आपको दिखा भी देता हूँ। ये बेसिकली ये जो वाइट आपको नज़र आ रहा है, ये इसकी वजह से ये रैचेट करता है और आप इसको बाहर खोले बिना भी अपने आर्क जो आपकी मर्ज़ी का है, अपनी मर्ज़ी के एरिया में लगवा भी सकते हैं। तो ये इसका बहुत बड़ा एडवांटेज है। ये तकरीबन 28 से लेकर 49 फुट तक वेटेड रेडियस, यानी एक साइड पे पानी ये फेंक सकता है। अगर ये यहाँ पर है तो एक साइड में ये 28 फुट से लेकर 49 फुट तक पानी थ्रो कर सकता है, डिपेंडिंग कि आपने किस नोज़ल की सिलेक्शन की है और आप जो नोज़ल प्रेशर है वो कितना मेंटेन रख रहे हैं। दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आज की ये वीडियो जो केरेन स्प्रिंकलर का जो सुपर प्रो मॉडल है उसके बारे में बनाई गई थी, आपको पसंद आई होगी ये वीडियो। अगर आपको ये प्रोडक्ट चाहिए तो आप हमसे रब्ता कर सकते हैं और बहुत जल्द इंशाल्लाह हमारे एक ऑनलाइन स्टोर के थ्रू भी आप इस चीज़ को परचेज़ कर सकेंगे। थैंक यू सो वेरी मच। अस्सलाम वालेकुम।